देखिए दोस्तों, इसमें कार्बन लगा है। कार्बन लगने के बाद अब इसको फिट हो गया है। AG4 AG5 ग्राइंडर मशीन है। इसका भी रिपेयर चल रहा है और खोल के कस दिए है। कस देने के बाद अब इसको टेस्ट होगा, दिखा रहे हैं अब टेस्ट क्या करेंगे। देखिए दोस्तों, चालू हो गया। अब इसमें हो गया चालू। बस हम लोग अब यहाँ आगे को फिर दिखाएंगे।